सर पे नाले सर पे नाले आपके होते। बोल दे सुभान अल्लाह। ऐसी नाते पाक है, दिल से सुनेंगे तो इंशाल्लाह लुत्फ आएगा। सर पे नाले आपके होते, सर पे नालेन आपके होते, और तैबा में हम खड़े होते, सर पे नालेन आपके होते। शेर सुने मुलाद कहते हैं सुभान अल्लाह। सर पे नाले आपके होते, और जिनमें खुशबू बसी है आका की, जिनमें खुशबू बसी है आका की, वो दरो बाम चूमते होते, वो दरो बाम चूमते होते, सर पे नालेन आपके होते। और भी शेर दोंग साहब नादा मालिक करते खिदमत सगान तैबा की, तैबा के कुत्तों की बात कर रहा हूं मैं। करते खिदमत सगान तैबा की, हम भी तकदीर के बड़े होते, हम भी तकदीर के बड़े होते, सर पे नालेन आपके होते। और भी शेर बतौर खास मुलादा फरमाने, मौत आ जाती उनकी चौखट पर, मौत आ जाती उनकी चौखट पर, मुझ पे जन्नत में तब सिरे होते, मुझ पे जन्नत में तब सिरे होते, सर पे नालेन आपके होते। और भी शेर उलमा का बोसा लेते हुए पहुँचाता हूँ मुलादा फरमाने, तरफ के कहते हैं सुभान अल्लाह। बोल दे या रसूल अल्लाह। सर पे नालेन आपके होते, दफन होता मैं उनके रस्ते में, दफन होता मैं उनके रस्ते में, काश वो पाँव रख दिए होते, काश वो पाँव रख दिए होते, सर पे नालेन आपके होते, आपके होते। और भी शेर देखें आप जरा, फिर तो महशर में मेरे सीने पर, कब बोलेंगे आप जरा, फिर तो महशर में मेरे सीने पर, नक्श पा आपके बने होते, नक्श पा आपके बने होते, सर पे नालेन आपके होते। महसूस करें आप रात
सख्तिए हशर का करूं शिकवा, हबीबी या रसूल अल्लाह। सख्तिए हशर का करूं शिकवा, वो भी सरकार आपके होते, वो भी सरकार आपके होते, सर पे नालैन आपके होते। बहुत खूब, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। सर पे नालैन आपके होते भाई, जिंदाबाद। और आप तशरीफ रखते मीज़ा पर, बोले या रसूल अल्लाह। आप तशरीफ रखते मीज़ा पर, फिर गुलामों के फैसले होते, फिर गुलामों के फैसले होते, फिर गुलामों के फैसले होते, सर पे नालैन आपके होते। एक मनक़बत का शेर पढ़ता हूँ, मुलादा फरमा लें। एक बार तड़प पे कह दें या हुसैन, और बुलंद आवाज से बोल दें या हुसैन। सर पे नालैन आपके होते, काश दौरे हुसैन मिल जाता, काश दौरे हुसैन मिल जाता, साथ में करबला गए होते। नारे रिसालत, अज़मते वालिदैन कॉन्फ्रेंस, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, जिंदाबाद जिंदाबाद। साथ में करबला गए होते। और मैदान महशर का मंजर आप अपने तसव्वुर में बसाएं और इस शेर को मुलादा फरमा लें। तड़प के कहते हैं सुभान अल्लाह। आप जरा बहुत खामोशी के साथ सुन रहे हैं, तड़प के बोल दें सुभान अल्लाह। सर पे नालैन आपके होते, प्यास से मैं तड़प रहा होता, प्यास से मैं तड़प रहा होता, आप कौसर पिला रहे होते, आप कौसर पिला रहे होते, सर पे नालैन आपके होते। मक्ता दोंग साहब नादा फरमा ले। शाद भाई, वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। फिर यूं जावेद खुल्द में जाता, फिर यूं जावेद खुल्द में जाता, सर पे नालैन आपके होते, सर पे नालैन आपके होते। और तैबा में हम खड़े होते, सर पे नालैन। झूम के दुरूद पाक पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला पहुंचा रहा हूं, मुलादा फरमा लें। हर चीज कायनात की, हर चीज कायनात की सरशार माँ से है, हर चीज कायनात की सरशार माँ से है। जो कुछ है इस जहान में
सब प्यार माँ से है, जो कुछ है इस जहान में सब प्यार माँ से है। और हस्ती की खूबियों का खजाना है उसकी गोद, हस्ती की खूबियों का खजाना है उसकी गोद। इंसान में बुलंदिए किरदार माँ से है, इंसान में बुलंदिए किरदार माँ से है, जो कुछ है इस जहान में। आखिरी शेर मुलादा फरमा ले। शाद भाई वाह सुभान अल्लाह। करती है वो ज़मीन के सितारों की परवरिश, करती है वो ज़मीन के सितारों की परवरिश। ऐ आसमान तू भी ज़ियाबार माँ से है, ऐ आसमान तू भी ज़ियाबार माँ से है, जो कुछ है इस जहान में।